बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है जी सारे भैन भरा ठीक ठाक हो। सो मैं अतीक और रहमान तुसा तकने अपना फैमिली यूट्यूब चैनल इस्लामगढ़ व्लॉग। अज ना व्लॉग है जी बाहर धुप चढ़ी है मध्यम जी, तो मौसम बड़ा सोहना, कल बारिश भी हुई है काफ़ी, तो हूँ मौसम बहुत प्यारा होया चेक करी सकते हो। तो बाकी जो जुले हाँ बाज़ार हूँ नाश्ता वगैरह करी रहे हैं, कपड़े शपड़े चेंज करी रहे हैं, तो बाकी जरा ना असा करने व्लॉग ना स्टार्ट। जी बिल्कुल व्लॉग हो गया स्टार्ट। तो इंशाल्लाह जरा ना जुले हूँ बाज़ार दुकान शिकान खोलने, तो बाकी नाश्ता वगैरह करी रहे हैं, तो कपड़े शपड़े चेंज करी रहे हैं, तो बाकी हूँ जुले बाज़ार, तो संगी बाज़ार ना विजिट भी कराने, दुकान भी खोलने। तो अज मौसम बड़ा सोहना है, सो चेक करी सकते हो। तो उस तो बाद कल बारिश शारिश भी हुई है, तो काफ़ी मौसम सोहना हो गया, तो हमारी सेहत भी थोड़ी गड़बड़ हो गई है, नज़ला वगैरह लगे है थोड़ा जा। तो बाकी जरा तक्की सकते बाकी व्यू, तो बाकी जुल्ले तुसेंगी बाज़ार व्यू इसमें दसने बाज़ारा ना, न्यू सिटी सैक्टर डी। तो बाकी तुसेंगी जरा ना वीडियो कुकड़ियाँ शुकड़ियाँ फिरनियां दिसनियां हो तुसेंगी, कुकड़ियाँ शुकड़ियाँ रखे न और नाल कुकड़ शुकड़ भी रखे ने। साढ़े मास्टर शाहिद साहब टीचर्स उन्होंने कुकड़ियाँ शुकड़ियाँ रखियां। तो बाकी असां कार ने अंदर जरा ना थोड़ा जा रखे है, सिस्टम लाया। अमरूदा ना बूटा लगे आ, अंबा ना बूटा लगे आ, नींबू माल्टे गुलाब ने फुल वगैरह लगे। उस तो बाद लुकाट ना बूटा लगे आ, नींबू भी लगे उधर परे। बाकी जी जुले आ बाज़ार, तो तुसें बाज़ार ना विजिट भी कराने। तो बाकी जेह्ड़े हमारे भैन भरा मेरे चैनल पर नवे, मेरे चैनल की सब्सक्राइब करो, वीडियो की लाइक करो, शेयर करो, कमेंट मारो, तो ज़्यादा से ज़्यादा सपोर्ट करो। तो आई जाओ। जी बिल्कुल हमारिया भैनों तो हमारे भराओ इस वेले मौजूद हाँ जी अपनी दुकान है, पर दुकान शिकान लाई रहे हैं, बाकी दुकान शिकान सैट करी रहे हैं। तो हूँ जुले हाँ जी मोटरसाइकिल ना कोई तेल शेल चेंज कराना, तो जुले हाँ फैज़ान ऑटो पर, तो उत्थे तेल शेल चेंज कराने। तो बाकी तुसें उन्होंने मुलाकात करवाने, तो बाकी उन्होंने दुकान वगैरह भी तुसें दसने। तो आई जाओ साढ़े नाल जुलो मोटरसाइकिल थोड़ा कम, मोटरसाइकिल थोड़ा कम काज करवाई ना, ठीक है। हाँ जी आई गया जी फैज़ान ऑटो पर, मोटरसाइकिल तेल शेल चेंज करवाया। तो बाकी जो ना फैज़ान ऑटो ने ओनर साहब, तो बाकी इन्होंने वीडियो शीडियो बनासा कोई जरा ना थोड़ा जहा टाइम लभे फ्री होवा, तो इन्होंने वीडियो शीडियो दुकाना नहीं बनासा। तो बाकी ये होल सेल पर भी समान देने, परचून रेट भी देने। तो बाकी इन्होंने दुकाना का विजिट शिजिट करो, तो प्यार मुहब्बत हो सी, तो डिस्काउंट भी लव सी। भाई डिस्काउंट दे सो जी हाँ बिल्कुल जी, पूरे बाज़ार तो चीज़ा सस्तियाँ रहती, तो बाकी म्यार भी होती। बाकी इन्होंने दुकाना ना विजिट करो, तो इंशाल्लाह कोई कंप्लेन नहीं होनी। तो बाकी जुल्ले वापस दुकाना पर तेल शेल चेंज करवाई ओड़िया, तो बाकी तुसीं बाज़ारा विजिट करवाने।